क्या तुम इन सी एनिमल्स के नाम गेस कर पाओगे? और आखिरी वाले को तो सी यूनिकॉर्न भी कहा जाता है। लेट्स गो। नंबर 1 स्टारफिश, नंबर 2 ऑक्टोपस, नंबर 3 ये कौन सा सी एनिमल है? अगर इसका आंसर पता था तो लाइक कर दो। डॉल्फिन, नंबर 4 सी हॉर्स, नंबर 5। उससे पहले ऐसी ही और वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। नावेल। आपने 5 में से कितने स्कोर किए कमेंट में जरूर बताना।